नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खा चैनल में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज जो नुस्खा मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो है कफ, काली खांसी, पुरानी से पुरानी खांसी, गले में खराश, सर्दी जुकाम और इस प्रकार के जो कई सारे दम फूलने की बीमारी हैं, इनसे आप कैसे छुटकारा पाएं। बिल्कुल सिंपल नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूं, इस वीडियो को आप गौर से देखिए। दोस्तों, इसके लिए हमें क्या क्या सामग्री चाहिए। पीपर होता है, ये आपको पंसारी के दुकान से मिल जाएंगे। मुलेठी भी आपको पंसारी के दुकान से मिल जाएंगे। ये है तेज पत्ता, 4 तेज पत्ता लेंगे। ये तेज पत्ता आपको मसाले की दुकान पे मिल जाएंगे या आपके घर में किचन में भी होता है, वहाँ से भी आप ले सकते हैं। इन तीनों चीज़ों को क्या करना है, 4 तेज पत्ते को एक कढ़ाई में डाल दीजिए। 1 गिलास पानी लीजिए और उस कढ़ाई में आप डाल दीजिए। थोड़ा सा मुलेठी, 1 टुकड़ी मुलेठी लीजिए, इसको भी पानी में डाल दीजिए। और 1 पीपरी ले लीजिए, पीपर इसे कहते हैं। 1 पीपर को भी आप पानी में डाल दीजिए। अब इसे आप 15 से 20 मिनट तक गर्म कीजिए, काढ़ा बनाइए। और काढ़ा बनाने के बाद इसे वापस 1 गिलास में निकाल लीजिए। उसमें थोड़ा सा स्वाद के लिए आप चाहें तो काला नमक डाल सकते हैं, बिना काला नमक का भी आप इसे पी सकते हैं। आपने क्या करना है, सुबह शाम इस काढ़े को दिन में 2 बार पीना है और आपके पुराने से पुराने खांसी जो है वो देखते ही देखते दूर हो जाएंगे। दोस्तों, जो नया खांसी या कफ है या बलगम है, गले में दर्द है, उनका तो 3 से 4 खुराक में ही बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। और जो पुराना खांसी है, जो काली खांसी जिसको कहते हैं, बहुत दिनों से महीनों से काली खांसी है, वो खत्म अगर नहीं हो रहा है, दम्मा दूर नहीं हो रहा है, दम्मा खत्म नहीं हो रहा है, तो उनके लिए ये आपको 1 सप्ताह से 1.5 सप्ताह तक इस्तेमाल करवाना पड़ेगा और उनका भी काली खांसी जो है वो जड़ से खत्म हो जाएगा। आप इसे 1 से 1.5 सप्ताह तक इस्तेमाल करवा के देख लीजिए। तो दोस्तों, देखा आपने, आपके किचन में जो सामान होता है उससे आप अपने घर में अगर किसी बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम, काली खांसी या फिर किसी बड़े बुजुर्गों को अगर दम्मा की शिकायत है तो आप उन्हें अपने किचन में से निकाल कर एक काढ़ा बना कर देंगे और उनका ये सारा बीमारी दूर हो जाएगा। दोस्तों, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो एक नोटिफिकेशन बेल है उस बेल को दबाना मत भूलिए, उसे ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको हर रोज़ नए नए टिप्स, नए नए वीडियो देखने को मिले। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इसी कामनाओं के साथ आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।